गाइज न्यू बर्ड्स लवर हमेशा एक बात को लेकर के परेशान रहते हैं, वो ये रहते हैं कि जब भी वो मार्केट से बर्ड्स परचेज़ करके लाते हैं और वो अपने घर में उनको रखते हैं, तो वो जो है ना, जैसा कि हम सब दिखाते हैं कि भाई हमने अपने बर्ड्स को ये सॉफ्ट फूड खाने को दिया, ये गेहूं खाने को दिए, या ये सीड्स अपने बर्ड्स को हमने खाने को दी। लेकिन मार्केट के जो बर्ड्स होते हैं वो ज़्यादातर बर्ड्स जो है ना नहीं खाते हैं। तो लोग नए पेट्स लवर जो होते हैं वो जो है ना इस बात को लेकर परेशान रहते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आखिर ऐसा क्यों होता है और इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें एंड चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइस जब हम जो है ना किसी पेट शॉप से जब बर्ड्स खरीद के लाते हैं, या बजीज पैरट्स हो गए, कॉकटेल हो गए, लव बर्ड्स हो गए, जब हम ले करके आते हैं तो हम जो है ना बहुत सारे ऐसे पेट्स होते हैं जो मतलब बर्ड्स होते हैं वो खाने लगते हैं, लेकिन कुछ होते हैं जो नहीं खाते हैं। उसका रीज़न ये है कि आपको नहीं पता होता है कि वो बर्ड्स कहाँ का है। वो किसी के घर से आया है या किसी फार्म से आया है। फार्म में स्पेशली क्या होता है कि वहाँ पे इनको लिमिटेड चीज़ें दी जाती हैं जो कि मतलब इनके लिए होती हैं, जैसा कि सीड्स हो गई, एक तरह की इनकी सीड्स बांध दी गई और वही इनको दिया जाता है, जिससे कि ये जो है ना प्रॉपर खाते रहें। घर की तरह नहीं होता है कि हम जो है ना इनको हर चीज़ खिलाते हैं और इससे जो है ना इनकी सेहत भी अच्छी बनी रहती है। लेकिन फार्म पे वो लोग बिज़नेस कर रहे होते हैं और वो इतना ज़्यादा, क्योंकि उनके पास हज़ारों बर्ड्स होते हैं और तरह तरह की चीज़ें जो है ना खिलाना कहीं ना कहीं हो नहीं पाता है। तो इस वजह से वो लोग क्या करते हैं कि शीट्स हो गई या जो है ना नॉर्मल सी एक चीज़ इनके लिए बांध दी, काकून, कंगनी, ये सारी चीज़ें मिक्स करके एक शीट बना ली और वही प्रॉपर इनको देते रहते हैं। तो होता क्या है कि इनकी वही आदत खाने की पड़ी होती है, कोई और चीज़ इनको जो है ना नहीं अच्छी लगती है, ये नहीं खाते हैं। तो इस वजह से न्यू पेट्स हमेशा परेशान रहते हैं, पेट्स लवर परेशान रहते हैं और वो जो है ना क्या करते हैं कि वो सोचते हैं कि यार ये खा क्यों नहीं रहा है, और वो तरह तरह के जो है ना चीज़ें इनको देते हैं, जैसे ग्रीन फूड हो गया, वो जो है ना धनिया, पालक और भी जितने भी मार्केट में ग्रीन फूड अवेलेबल होते हैं वो सब देते हैं, तो नहीं खाते हैं। अब अगर आप किसी घर से बर्ड्स परचेज़ करते हैं, ऑलमोस्ट जो ब्रीडर मतलब बर्ड्स लवर होते हैं वो क्या बोलते हैं, वो ये बोलते हैं कि आप हमेशा किसी के घर से बर्ड्स परचेज़ करें। किसी के घर से बर्ड्स परचेज़ करने से ये फ़ायदा होता है कि वो बर्ड्स एक तो आपको एकदम फ्रेश मिलेगा, स्वस्थ होगा और उसके अंदर किसी चीज़ की कमी नहीं होगी। वो हर चीज़ उनको खिलाते हैं, जैसा कि मैं कभी गेहूँ, कभी बाजरा और इनकी जो सीड है वो, और ग्रीन फूड या रोटी भिगो करके। तो ये सारी चीज़ें जब हम बर्ड्स को देते रहते हैं ना, तो वो बर्ड्स की आदत पड़ी होती है सारी चीज़ें खाने की। फिर वो कहीं पर भी जाता है तो वो उसको कुछ भी आप देंगे वो खा लेता है। लेकिन अगर आप पेट शॉप से ख़रीद के लाए हैं, वो नहीं खा रहा है, तो उसका एक तरीका है, वो बहुत अच्छा तरीका है। सिर्फ आपको ये करना है कि आप रात के टाइम पे अपने बर्ड्स की जो सीड रखते हैं, जो भी सीड वो खाता है उस सीड को निकाल लें और जब मॉर्निंग में आप अपने बर्ड्स के पास आएँ, पानी वानी फ्रेश उसको जब आप वाटर दें, तो आप उसको जो खिलाना चाहते हैं, मान लीजिए आप उसको भिगी रोटी खिलाना चाहते हैं, तो आप वो जो है ना भिगो करके कटोरे में और वो उसके अंदर रख दें, तो वो जो है ना एक दिन नहीं खाएगा। वो चेक करेगा, देखेगा, उसको नहीं समझ में आएगा तो वो नहीं खाएगा। आप उसको रखी रहने दें, तकरीबन आधा घंटा 1 घंटा केज में रखी रहने दें और फिर 1 घंटे बाद क्या करें, उसको निकाल लें और उसको फिर कुछ और दे दें जो वो खाता है। जैसे कि सीड्स खा रहा है तो वो सीड डाल दें और उसको खाने दें। फिर नेक्स्ट डे मॉर्निंग जब आप आएँ, फिर आप फ्रेश वाटर रखें और फिर जो आपको खिलाना हो, जैसे कि गेहूँ, रोटी, जो भी आप खिलाना चाहते हो वो भिगो करके फिर उसके अंदर रख दें। तो इससे क्या होगा, एक दिन वो नहीं खाएगा, 2 दिन नहीं खाएगा, तीसरे दिन वो जो है ना जब उसको टेस्ट करेगा तो उसको अच्छा लगेगा और फिर वो प्रॉपर उसको खाने लगेगा। गाइस ये ही एक तरीका है बर्ड्स को कुछ भी खिलाने का, जो आप चाहते हैं उसको खिलाने के लिए। स्पेशली मतलब मान लें गेहूँ भिगो करके आप उसको खिलाना चाहते हैं या कोई ग्रीन फूड खिलाना चाहते हैं, तो इस तरह से जब आप करेंगे तो वो जो है ना धीरे धीरे करके उसको आदत पड़ जाएगी और फिर वो जो है ना सब खाने लगेगा।
और जो है ना आपकी ये प्रॉब्लम्स भी सॉल्व हो जाएगी। तो गाइज़ ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करें, ज़रूर बताएं और चैनल को सपोर्ट करें एंड थैंक यू सो मच, बाय बाय।